नमस्कार दोस्तों, बेस्ट सिटी इन इंडिया एंड गवर्नमेंट जॉब यूट्यूब चैनल पर हम आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। अभी तक आपने हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर ले दोस्तों, क्योंकि भविष्य में डिफेंस जॉब से रिलेटेड सारी जानकारी आपको इसी चैनल के माध्यम से मिलती रहे दोस्तों मैं आज आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूँ और बहुत ही लंबे समय बाद लेकर आया हूँ, क्योंकि दोस्तों मेरे पास ऐसा कोई कंटेंट नहीं था कि मैं आपके लिए वीडियो बना पाऊँ दोस्तों, क्योंकि फर्जी और हर प्रकार का गुमराह करना मेरे सब्सक्राइबर को या मेरे जितने भी मेरे से कैंडिडेट जुड़े हुए हैं तो मेरी आदत नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आज आपके लिए ये वीडियो है जो असम राइफल टेक्निकल और ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट रैली से रिलेटेड ये हमारा वीडियो है और बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों मैं आपको सभी को कैंडिडेट को मालूम है कि असम राइफल टेक्निकल और ट्रेड्समैन का रिक्रूटमेंट रैली है जो 1 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, और आज है जो 2 दिसंबर बीत चुका है दोस्तों। तो इन 2 दिनों में हमारे जितने भी कैंडिडेट हैं उनका क्या प्रोसेस हुआ, उनका फिजिकल कैसे हुआ, चाहे वो आप किसी भी ट्रेड से बिलोंग करते हो, चाहे हवलदार क्लर्क हो, चाहे कुकमैन हो, चाहे बार्बर हो, चाहे सफाई वाला हो, चाहे मसालची हो, चाहे किसी भी, चाहे फीटर सिग्नल से हो, चाहे किसी भी ट्रेड से हो दोस्तों। तो दोस्तों मैं उनका फिजिकल कैसे हुआ, उनको साथ साथ में क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, क्या क्या चेक किया है, और उसका हाइट कैसे मापा, फिजिकल मतलब फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट कैसे हुआ, उसका चेस्ट कैसे मापा, हर प्रकार का ट्रेड टेस्ट कैसे हुआ, कुकमैन का ट्रेड टेस्ट कैसे हुआ, और इसका हवलदार कलर का स्किल टेस्ट कैसे हुआ, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट कैसे हुआ, ग्राउंड कैसा है, आपको कैसे अंदर जाना है और कैसे आपको रनिंग करना है, ये सारी जानकारी मैं आपको हर एक ट्रेड की अलग अलग पॉइंट में मैं आपको ये जानकारी दूंगा। तो आप हमारे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों, अगर आपकी इच्छा हो तो दोस्तों आप हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों हमारा ये वीडियो है बहुत ही लंबा होगा दोस्तों, क्योंकि कम से कम 15 मिनट से पहले मैं इतनी सभी ट्रेडों की जानकारी है जो एक साथ में नहीं दे पाऊंगा दोस्तों। और क्या है, मेरा एक ही मकसद है कि मैं एक ही वीडियो में सारे टॉपिक क्लियर कर लूँ दोस्तों, क्योंकि बार बार वीडियो बनाऊंगा, एडिट करूंगा हर प्रकार से, तो दोस्तों इतना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि मैं खुद ही कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहा हूँ, तो दोस्तों मेरे पास इतना टाइम नहीं है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, तो बने रहिए आप अंत तक हमारे साथ में दोस्तों। जैसा कि आप सभी को मालूम है कि असम राइफल टेक्निकल और ट्रेड्समैन का रिक्रूटमेंट है जो 1 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है दोस्तों। पहले दिन क्या हुआ, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आपका गेट पे डॉक्यूमेंट चेक हो रहा है। अब डॉक्यूमेंट में क्या क्या चेक हो रहा है, तो दोस्तों आप चाहे किसी भी ट्रेड से, चाहे हवलदार कलर हो, कुकमैन हो, सफाई कर्मचारी हो, बार्बर हो, चाहे फीटर सिग्नल से हो, चाहे किसी भी ट्रेड से बिलोंग करते हो आप लोग, तो सबसे पहले आपको अपना एडमिट कार्ड साथ में लेकर के जाना है दोस्तों। ठीक है, नंबर 1 आपको अपना एडमिट कार्ड साथ में लेकर जाना है। वो गेट पे अंदर जाते ही चेक हो रहा है, और आरटीपीसीआर तो बाद की बात है। ठीक है, पहले आपका एडमिट कार्ड चेक हो रहा है, और एडमिट कार्ड के साथ साथ में आपकी एक आईडी प्रूफ लेके जाना है जो आपने फॉर्म भरते वक्त अपने साथ में लगाई थी, चाहे आधार नंबर लगाए हैं। और अगर कई कैंडिडेट ने ऐसे ही फॉर्म भर दिया फर्जी, आधार नंबर नहीं लगाया है, तो आपको कोई भी अपना ओरिजिनल आईडी प्रूफ एक साथ में लेके जाना है दोस्तों। ठीक है, और अब आगे की प्रोसेस है, जब आपने फॉर्म भरा, दूसरा दूसरा मतलब जो आपका डॉक्यूमेंट है जो साथ में, जब आपने फॉर्म भरा, जब आपको पे स्लिप मिली थी, जो आपने फीस कटवाई थी फॉर्म भरते वक्त, वो पे स्लिप लेकर के आपको साथ में जाना है दोस्तों। और एक आपको पता है बिगर फोटो का, एक फोटो का फॉर्मेट बना हुआ एक प्रिंट आउट मिला था आपको, एक्नॉलेजमेंट फॉर्म बोलते हैं उसको, वो फॉर्म मिला था, तो आपको वो फॉर्म लेके जाना है। फिर बाद में अब रही एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, अगर जिस भी ट्रेड में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अलाउ था तो उसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको लेके जाना है। चाहे कुकमैन में नहीं था तो आपको नहीं लेके जाना है, जिस ट्रेड में था उसी ट्रेड में जाना है दोस्तों। हवलदार क्लर्क की बात कर रहा हूँ, टाइपिंग सर्टिफिकेट आपको जरूर लेके जाना है, चाहे कैसा भी हो। आपको ये ज़रूरी नहीं है कि आपको रजिस्टर्ड नंबर बना हुआ हो, चाहे आपको कैसा भी टाइपिंग सर्टिफिकेट होना आपके पास ज़रूरी है, चाहे कैसा भी हो। ठीक है, तो ऐसे मत पूछना कि हम कहाँ से बनाए। ठीक है, सब समझदार हो। और अब बारी आती है हर एक आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, जितना भी है 10वीं 12वीं मार्कशीट, आईटी, डिप्लोमा, सब सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेके जाना है। अब एक क्वेश्चन मुझे बार बार कैंडिडेट कर रहे हैं कि सर हम ओबीसी का सर्टिफिकेट है जो स्टेट वाला ले जाए या सेंट्रल गवर्नमेंट वाला। तो मेरे भाई आप अभी है ना रिक्रूटमेंट देख रहे हो और गवर्नमेंट सर्वेंट की तैयारी कर रहे हो, तो मैं सबको यही कहना चाहता हूँ कि ये भर्ती किस डिपार्टमेंट की है, तो ये आपको मालूम होना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट की रिक्रूटमेंट है, तो आपको है ना सेंट्रल गवर्नमेंट का ही
ओबीसी सर्टिफिकेट लेकर के जाना है दोस्तों, ठीक है। तो ओबीसी है ना जो सेंट्रल गवर्नमेंट का लेके जाना है, स्टेट का वह नहीं चलेगा दोस्तों, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि हर एक स्टेट में अलग अलग कैटेगरी, अलग अलग कास्ट को अलग अलग आरक्षण मिला है, जो सेंट्रल में जनरल में आती है और स्टेट में ओबीसी में भी आती है। तो ऐसे एक कास्ट को क्या होता है कि वह छूट नहीं मिलती है। जो सेंट्रल में आप अगर ओबीसी नॉन क्रिमिनल में आते हो तो ही आपको वहाँ छूट मिलेगी, और सेंट्रल का बाई तहसीलदार द्वारा या एसडीएम साहब द्वारा ऑनलाइन इश्यू सर्टिफिकेट ही आपको ओबीसी बोनाफाइड वहाँ लेके जाना। चाहे अलग अलग स्टेट में कैसा भी बने वो मुझे नहीं मालूम, ठीक है। तो आपको सेंट्रल का ओबीसी बोनाफाइड लेके जाना है, आपका मूल निवास प्रमाण पत्र आपको साथ में लेके जाना है, यानी बोल दिया कि सब सारे आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है। अगर पुलिस वेरिफिकेशन नहीं है तो चलेगा, कोई बात नहीं, आप है ना अपने एग्जाम के समय आपका पुलिस वेरिफिकेशन पेश कर सकते हो दोस्तों। अब रही कोरोना जांच की, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इन सभी सेंटर पर, एक भी सेंटर पर है ना आपकी आरटीपीसीआर चेक नहीं की कोरोना, लेकिन आपके पास होनी जरूरी चाहिए, ठीक है। आरटीपीसीआर वो किसी भी समय मांग सकते हैं दोस्तों। तो अब बारी चलती है अपनाते अपने टॉपिक पे। तो पहले दिन क्या क्या हुआ दोस्तों, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आपका गेट पे ये एडमिट कार्ड वगैरह डॉक्यूमेंट, पे स्लिप वगैरह, एक्नॉलेजमेंट फॉर्म चेक होने के बाद सभी सेंटर पर आपको अलग अलग जगह ले जाके बिठाया जाता है, लाइन बनाई जाती है दोस्तों। उसके बाद हर एक सेंटर में, सबकी कॉमन बात कर रहा हूँ, एक सेंटर की बात नहीं कर रहा, हर एक सेंटर पे, फिर कई सेंटर पे तो गाड़ी पे बिठा करके आपको ग्राउंड तक ले जाया जा रहा है, तो दोस्तों कहीं पे नहीं ले जाया जा रहा है, ठीक है। तो ये छोटी मोटी बातें क्या है कि अपन इन वीडियो में या इन इतने बड़े वीडियो के अंदर है ना अपन ये बातों का डिस्कस नहीं करेंगे दोस्तों। तो आपको है ना सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंट चेक हो गया गेट के अंदर घुसते ही, और उसके बाद आपको लाइन बना दिया, बिठा दिया, ठीक है। दो चार फौजी मतलब आसाम राइफल के ऑफिसर आएंगे जो आपको गाइडेशन करेंगे कि भाई आपको इस प्रकार से फिजिकल होगा और आपका इसी प्रकार से वहाँ टोकन मिलेगा, आपको इतने चक्कर लगाने ग्राउंड के, ये सारी जानकारी आपको वहाँ मिल जाएगी दोस्तों। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि जब आपका पहले फिजिकल है तो आपको है ना एक दिन वहाँ, जैसे किसी भी कैडेट का 1 तारीख का फिजिकल था तो उसी कैडेट ने 30 तारीख को वहाँ जा करके रुक गया था। तो दोस्तों मैं आपको यही कहता हूँ कि अगर आपका फिजिकल है और किसी दूर स्टेट से है तो आपको एक दिन पहले वहाँ चले जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक दिन पहले जाओगे तो ट्रेन में 3-4 दिन का सफ़र होगा तो आप वहाँ रिलैक्स हो जाओगे दोस्तों, नहीं तो आप वहाँ दौड़ नहीं निकाल पाओगे। क्योंकि आप 3-4 दिन ट्रेन में रेगुलर मतलब रहोगे तो आप आराम भी नहीं कर पाओगे, सही ढंग से सो भी नहीं पाओगे, तो आप वहाँ फिजिकल कैसे निकाल पाओगे, पॉसिबल नहीं है दोस्तों। तो आपको एक दिन पहले जाना है वहाँ पे, ठीक है। अब बारी आती है, आपको है ना 24 मिनट पूरा पूरा टाइम दिया जा रहा है। जो सोशल मीडिया नेटवर्क पर ये वीडियो वायरल हो रहे हैं, ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण वीडियो है दोस्तों। कैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो जो आज मणिपुर डिस्ट्रिक्ट की कल दौड़ थी, फिजिकल था, तो मणिपुर स्टेट की दोस्तों मैं आपको बता दूं कि वहाँ के कैंडिडेट भी थोड़े उस हिसाब से डिप्रेशन में हो गए, पता ना उनको क्या हुआ। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बताऊं तो हमेशा सेना है ना जो आपको पूरा पूरा टाइम देती है फिजिकल के अंदर, दौड़ के अंदर 24 मिनट, वो कैंडिडेट बोल रहे हैं हमारे को 30 मिनट का टाइम चाहिए या 40 मिनट का टाइम चाहिए। तो दोस्तों ऐसा हो नहीं सकता है, क्योंकि जो रिक्रूटमेंट रूल्स के नियम होते हैं उसी नियम के अनुसार ही आपको है ना भर्ती किया जाता है सेना के अंदर। अब आप उन कल मैं बोल दूं कि मेरे को 24 मिनट की जगह 25 मिनट चाहिए, आधा घंटा चाहिए, तो ये पॉसिबल नहीं है दोस्तों। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, चाहे गवर्नमेंट ने कैसा भी किया है, लेकिन आपको सार्वजनिक संपत्ति को नुकसान पहुंचाना आपका अधिकार नहीं है, संविधान के खिलाफ है दोस्तों। तो दोस्तों कैसा भी हो, अगर आप किसी भी जगह सफर कर रहे हो तो सार्वजनिक संपत्ति है, हमारे देश की संपत्ति है, हमारी सबकी संपत्ति है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट खुद पैसा लगे, वो पैसा हमारा ही है, हमारे से ही गवर्नमेंट टैक्स लेकर के वह निर्माण कराती है। और वो निर्माण किस लिए होता है, वो निर्माण हमारी सुरक्षा के लिए हो रहा है। तो हम अपने देश के जवानों के साथ ही ऐसा व्यवहार करेंगे तो अपने को फौज में भर्ती की जगह की लायक, अपन फौज के लायक ही नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो कृपया करके ऐसा ना करें दोस्तों, ठीक है। अब फिजिकल होने के बाद में आपका होता है हाइट और चेस्ट, और फिजिकल में कई ग्राउंड में एक ही चक्कर है दोस्तों, ठीक है, और कई ग्राउंड में 2-2 चक्कर है 2.5-2.5 किलोमीटर के। कई जगह ऊपर चढ़ना है तो कई नीचे उतरना है, कई ग्राउंड के अंदर 3-4 ऐसी जगह मोड़ आता है, जैसे दीपू का ग्राउंड हो गया। जनता बोलती है कि दीपू का ग्राउंड बहुत हार्ड है, नहीं दोस्तों बिल्कुल हार्ड नहीं है। जो कैडेट घर पे अगर 25 मिनट में दौड़ कर रहा है तो भी वो वहाँ है ना दौड़ निकाल लेगा, आराम से दौड़ निकाल लेगा 24 मिनट के अंदर। क्योंकि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो कैंडिडेट है जो 24 मिनट में 25 मिनट में घर पे कर रहा है वो अकेला कर रहा है दोस्तों, ठीक है। जब वो अपने साथियों के साथ दौड़ेगा तो कंपटीशन बढ़ जाएगा, तो 1-2 मिनट मतलब ऊपर नीचे हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो वो आराम से 24 मिनट में दौड़ निकालेगा। अब अपन बात करते हैं हवलदार कलर की सबसे पहले, फिर बाद में बात करेंगे कुकमैन का स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट कैसे हुआ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हवलदार कलर का जैसे ही फिजिकल हुआ, तो फिजिकल होने के बाद में आपका पीटी और पीएसटी हुआ,
जैसे हाइट और चेस्ट हुआ। उसके बाद कई कैंडिडेट का तो फिजिकल, कई कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ और कई कैंडिडेट का स्किल टेस्ट हुआ। स्किल टेस्ट का मतलब समझ गए ना, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट हुआ। ठीक है, सबसे रामबाण यही है दोस्तों। ठीक है, अगर आपने ये पार कर लिया तो समझ लेना 100 में से 90% आपका क्या है वो अपने आप समझ लेना। ठीक है दोस्तों, तो फिजिकल कितने का बैच बन रहा है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कई 200 का बन रहा है, कई 300 का बन रहा है। ठीक है दोस्तों, उसमें से पास कितने कैंडिडेट जो जितना 24 मिनट में किया वो सारे पास है। ठीक है, 200 में से जितने भी कैंडिडेट आए और 24 मिनट में पास कर ले, चाहे भले 200 के 200 हो, सारे पास हैं। ठीक है, अब पास कितने हुए वो मैं अंतिम बताऊंगा। ठीक है, तो दोस्तों फिजिकल में जितने कैंडिडेट पास हुए उनका आधों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ और आधों का स्किल टेस्ट हुआ दोस्तों। ठीक है, क्योंकि दोनों तो सारे काम तो एक साथ में थोड़ी होते हैं। जो आधों को स्किल टेस्ट में ले गए और आधों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो स्किल टेस्ट में पास हुए उसका वापस आया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर लिया, और नहीं तो सीधा घर भेज दिया फेल हुआ उसको। तो दोस्तों अब बारी आती है स्किल टेस्ट में, सर जल्दी से बता दो कितना पास हुआ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 20-20 कैंडिडेट का बैच बनाया जा रहा है। ठीक है, 10 कैंडिडेट सामने बैठाए जा रहे हैं, 10 उल्टे बैठाए जा रहे हैं। हर एक कैंडिडेट के पीछे एक जवान खड़ा रहता है। और दोस्तों अब सिस्टम सॉफ्टवेयर पे आपका है जो टाइपिंग हो रहा है। अब बहुत से सोशल मीडिया पर हवा वायरल हो रही कि नहीं नहीं नहीं, एक लाइन पे टेस्ट हो रहा है और उसके बाद एंटर मारना है, फिर बाद में आपको अगली लाइन लिखना है। नहीं दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है, ये आपके साथ बिल्कुल धोखा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बिल्कुल आपने ऐसे स्टोरी लिखा होगा कभी, ऐसे स्टोरी पैसेज की तरह ही ऊपर पूरा पैराग्राफ लिखा हुआ आ रहा है, नीचे आपको है ना एक खाली जगह दे रखी है, वहाँ पे आपको वो हिट टू हिट डिटो दे के टाइप करना है। पूरे पूरे 350 वर्ड है दोस्तों। पूरा पूरा आपको 10 मिनट का टाइम ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा, 10 मिनट का टाइम आपका पूरा होते ही। ठीक है, और दोस्तों उसके अंदर है ना आपको, जैसे आप कोई भी यहाँ सॉफ्टवेयर पे कर रहे हो तैयारी, तो उसी सॉफ्टवेयर में क्या होता है, हरी हरी पट्टी चलती है, और जहाँ आपने गलत अक्षर लिख दिया, चाहे एस गलत लिख दिया, चाहे सेमीकोलर बटन गलत दबा दिया आपने, चाहे पॉइंट या चाहे कोमा एंटर दबा दिया, कई स्पेस बार दबा दिया, तो आपको है ना क्या हुआ, लाल लाल कलर की वो निशान हो जाता है। तो वो वाला सिस्टम यहाँ नहीं है, वहाँ आपको ना तो कोई हरा पट्टी चलेगा ना कुछ नहीं, जितना आपने अक्षर लिख दिया वो आपके मन में सेट रखना है। ठीक है, और अब आगे जैसे आपने लाइन लिखते लिखते फर्स्ट लाइन अधूरा गया, आधा गया, और उसके बाद नीचे से दूसरी लाइन स्टार्ट कर दिया आधे बीच में, और दूसरी लाइन आधी छूट गई, तो ऐसे पॉइंट क्या है, बहुत से कैंडिडेट आज फेल हुए हैं दोस्तों। मात्र 6-7 कैंडिडेट ही है जो टाइपिंग में पास हुए हैं दोस्तों। कितने? 6-7 कैंडिडेट ही। ठीक है, 200-300 जितने दौड़ हुए, 6-7 कैंडिडेट ही दौड़ में फाइनल स्किल टेस्ट में पास हुए। अब उसका लक्ष्य क्या है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको बताऊँ जितने भी कैंडिडेट है ना यहाँ 50 की टाइपिंग कर रहे थे, वो भी आज है ना मैंने देखा है, और मेरे पास सूचना आई है कि 50 की टाइपिंग करने वाले कैंडिडेट भी आज फेल हो गए स्किल टेस्ट में। उनकी वजह क्या थी दोस्तों, वो भी मैं आपको बताऊं। उनकी वजह यह थी कि 50 की स्किल टेस्ट का टाइपिंग करने वाले वो मन को संतुष्ट कर रहे थे, अपने मन को, वो है ना टाइपिंग की तैयारी नहीं कर रहे थे दोस्तों। टाइपिंग की तैयारी कैसे होती है दोस्तों, मैं आपको बता दूंगा, आप किसी भी सॉफ्टवेयर से तैयारी कर रहे हो, उसमें पैराग्राफ कितने हैं, 4 या 5, 10 पैराग्राफ मान लो। जब आप 3 महीने रेगुलर उसी 10 पैराग्राफ को लिखोगे, तो मुझे बताओ यार, पहली कक्षा में, पहली क्लास में के अंदर या नर्सरी के अंदर जो कैंडिडेट एडमिशन लेता है जब छोटा होता है, जब यार 10 दिन के 3 महीने के अंदर तो वो भी पूरी बाहर खड़ी और हर चीज़ ABCD सीख लेता है, तो यार ये तो 10 पैराग्राफ थे, और 3.5 महीने में आप आपने लिख लिख के टाइप कर करके हर एक मीनिंग याद कर ली, तो वो तो आपको एक्यूरेसी और टाइम पीरियड हर चीज़ बढ़ाई गई। आपने कोई बुक से टाइपिंग की तैयारी थोड़ी की। आपको ऐसे करना है, इंग्लिश की बुक्स लेनी है, चाहे किसी भी क्लास की हो, चाहे इंग्लिश का अखबार क्यों ना हो, उनको छापना है एक्सेल या वर्ड के अंदर। ठीक है दोस्तों, फिर बाद में आपको एक स्पीड कितनी बढ़ती है, तो ऑटोमेटिक आपको यहाँ से 1-2 दिन में धीरे धीरे लिखोगे, मन में चिड़चिड़ापन लगेगा, कोई टेंशन नहीं। आप है ना इंग्लिश की बुक से टाइपिंग की तैयारी करो, तो ही आप वहाँ टाइपिंग कर पाओगे, नहीं तो लॉन्ग टाइम से कंप्यूटर से जुड़े हो तो ही आप वहाँ टाइपिंग निकाल पाओगे दोस्तों, नहीं तो टाइपिंग निकालना पॉसिबल ही नहीं है। ठीक है, जनता आपको कैसे भी गुमराह करे, वो मेरी आदत नहीं, जो सच थी वो सच मैंने आपके सामने उगल दिया दोस्तों। ठीक है, अगर बहुत ही अच्छी आपकी टाइपिंग टेस्ट की तैयारी है
तो ही आप वहाँ टाइपिंग निकाल पाओगे दोस्तों। और ये मैं 100% गारंटी लेता हूँ। आज एक मेरे को ऐसा कैंडिडेट मिला जो 50 की टाइपिंग थी उसकी, और तो भी वो कैंडिडेट पास नहीं कर पाया। वजह क्या थी? क्योंकि उसने 10 ही पैराग्राफ लिखे ज़िंदगी में। 3 महीने खटाखटी किया कीबोर्ड से, कीबोर्ड के बटन ही दबाए, कीबोर्ड को तोड़ने की सोची और मन को संतुष्टि किया कि मेरे आज 50 की मतलब 97 की एक्यूरेसी आ रही है और 50 की टाइपिंग वर्ड पर मिनट में लिख रहा हूँ। अरे ऐसे नहीं सोचा रे भाऊ कि मैं तो रोज वही वो लाइन लिख रहा हूँ। तो रोज तो तुम वही की वही लाइन लिखोगे जब, तो यार वो तो दिमाग में भी सेट हो गया कि मैं वो वहाँ थोड़ी आएगी। वो पता ना कौन सा अक्षर आते हैं वहाँ पे। ठीक है, वहाँ पे बीच बीच में कभी जैसे किसी को आपने दे दिया ग्रेट इंडियन बर्ड्स के ऊपर, आपको जैसे मैं ऐसे ही उदाहरण दे रहा हूँ, जैसे ग्रेट इंडियन बर्ड्स के ऊपर आपको है ना दे दिया जैसे लेटर है या स्टोरी है पूरी, आपको वही देख के छापनी। अब उसमें लिखा आ गया कि भाई ग्रेट इंडियन बर्ड 1972 यानी 1992 1972। ठीक है, तो आपको वो कभी ऊपर जाते जाते वैसे अंकों में भी वर्ड लिखना होता है, कभी कोमा भी आएगा, कभी सेमी कॉलर बटन भी आएगा, हर चीज़ आपको है ना, कभी कोष्टक भी आएगा कहीं कहीं। तो दोस्तों आपको हर प्रकार से आपको टाइपिंग का पूरा नॉलेज होना चाहिए दोस्तों। ठीक है, तो मैं यही कहता हूँ कि अभी तक जिस भी कैंडिडेट के 20 दिन या जनवरी में या दिसंबर लास्ट तक टाइपिंग है, तो आज ही इंग्लिश की बुक्स लेकर के टाइपिंग पे लग जाएं वर्ड के अंदर। चाहे भले आपके ना इंग्लिश की बुक्स के लेकर के आप लिखते हो और फिर बाद में टेस्ट देते हो ना किसी अलग से, तो आपकी भले 38 की टाइपिंग स्पीड शो आती, आप टाइपिंग टेस्ट क्लियर कर लोगे, क्योंकि आपके वो वर्ड है ना याद नहीं है, आपने अपने मन से देख देख के लिखा है पूरा, आपके दिमाग के अंदर एक भी वर्ड पढ़ा नहीं है आपने। ठीक, वही टाइपिंग स्पीड होती है ओरिजिनल, क्योंकि आपके वो वहाँ तो कैसा भी लेटर आ सकता है। अब बगैर पढ़े हुए में आपकी कितनी स्पीड आ रही है वही स्पीड काउंट होती है हमेशा। ठीक है दोस्तों, तो आप है ना आज से इंग्लिश की बुक्स की तैयारी करें, और सुबह 2 घंटे और शाम को 2 घंटे टाइपिंग बहुत होती है, 4 घंटे। ऐसा नहीं है मैं पूरे दिन ही कंप्यूटर की कीबोर्ड पे बैठा रहूँ या लैपटॉप की कीबोर्ड पे बैठा रहूँ, ऐसे टाइपिंग टेस्ट नहीं पड़ता है दोस्तों। ठीक है, चाहे आप कितना भी खप लो, कितना भी टाइपिंग कर लो, आप एक वर्ड से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। 10 दिन में एक वर्ड बढ़ता है। ठीक है, सारे चीज़ सारे कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करने वाले कैंडिडेट है, और जो हवलदार की तैयारी कर रहा है स्पेशल, तो कितना भी ठोक लो तुम, एक वर्ड 10 दिन में ही बढ़ेगा, पहले नहीं बढ़ेगा दोस्तों। क्योंकि मैं तो ओनली कम से कम 5 साल से पिछले कंप्यूटर से जुड़ा हुआ, तो मुझे मालूम है कि टाइपिंग कैसे बढ़ती है। ठीक है, और जो कुछ भी कर रहे हैं तैयारी, तो उनको सभी को भी मालूम होना चाहिए कि टाइपिंग कैसे बढ़ती है। ठीक है दोस्तों, तो आप है ना इंग्लिश की बुक्स ले आएँ या इंग्लिश का न्यूज़पेपर ले लें, और उसको कम से कम 20-25 न्यूज़पेपर निकालें अगर न्यूज़पेपर है तो, और नहीं तो 10-15 दिन के अंदर अंदर इंग्लिश की पूरी बुक्स लिख लें वर्ड के अंदर। ठीक है, रोज कम से कम 10 पेपर सुबह लिखे, 10 पेपर शाम को लिखे इंग्लिश की बुक्स के। ठीक है दोस्तों, ये हो गया भैया हवलदार का। लेकिन हवलदार का अभी एग्जाम का एडमिट कार्ड आज नहीं मिला है, कल मिलेगा दोस्तों। ठीक है, तो कल मिलेगा। अब आपकी एग्जाम डेट क्या होगी वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं कुकमैन की। तो दोस्तों कुकमैन की दौड़ हो जाती है, दौड़ होने के बाद फिजिकल हाइट चेस्ट में बहुत से कैंडिडेट को बाहर करते हैं। तो दोस्तों आप ऐसा है गुस्सा ना करें, क्योंकि जब आप फिट ना हो तो ही आपको फिट नहीं किया गवर्नमेंट ने। ठीक है, वहाँ कोई दलाल पैसा नहीं चलता, क्योंकि दोस्तों अलग अलग टीमें गठित होती है। फिजिकल की अलग टीम होती है, पीएसटी की अलग टीम होती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की अलग टीम होती है, और ट्रेड टेस्ट की अलग टीम होती है। हर प्रकार की अलग अलग टीमें गठित होती हैं। कोई वहाँ धोखाधड़ी नहीं चाहिए। एक में पैसा दे दोगे, सब में सारे में क्या पैसा दे दोगे? सारे में पैसा नहीं चलता दोस्तों। ठीक है, आप भी समझदार हो और आप भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हो दोस्तों। तो दोस्तों आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद में आपका स्किल टेस्ट और ट्रेड टेस्ट होता है दोस्तों। तो आपका ट्रेड टेस्ट में क्या पूछा जाता है दोस्तों? दोस्तों ऑलरेडी में है ना 2 बार ट्रेड टेस्ट, बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन की रिक्रूटमेंट 2018 में मैं ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई था, आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन में मैं ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई था दोस्तों, और सीएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन 2019-20 की भर्ती निकली थी, उसी में भी मैं ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई था दोस्तों। तो दोस्तों मैं बताऊं कुकमैन के क्या काम होता है और क्या क्या ट्रेड टेस्ट में पूछते हैं। तो दोस्तों और यहाँ क्या पूछा, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहाँ पूछे थे मसाले के नाम। आपको जब खाना बनाते वक्त जितने भी होटलों के अंदर 5 स्टार के अंदर जितने भी खाने में मसाले काम आते हैं, वो सारे मसाले, और कैसे कैसे मसाले के नाम पूछ रहे हैं दोस्तों मैं बता दूं। हरी मेथी, सौंफ, दालचीनी, ऐसे तो मसाले के नाम पूछ रहे हैं। ठीक है, और अब मछलियों के भी नाम पूछ रहे हैं इसमें साथ साथ में, और मछली का नाम विशेष तौर से पूछ रहे हैं। जिस कैंडिडेट को मछली का नाम पूछ लिया नहीं आया तो वो सीधा डिस्क्वालीफाई है दोस्तों। ठीक है, 15 से 20 कैंडिडेट ही हैं जो आखिर में ट्रेड टेस्ट में पास हो रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है दोस्तों, तो आप सोच लीजिए कि कितना कैंडिडेट है जो ट्रेड टेस्ट में पास हो रहे हैं। तो उसी हिसाब से ही अपना है ना मसाले के नाम पूरा देख ले, फ़ोन के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर, नेट के ऊपर। ठीक है, और जितने भी कैंडिडेट हैं
जो अपने मछली, ये जितने भी इंटरनेट पे सर्चिंग करके देख लो कि कौन सी मछली खाने में कहाँ काम आती है, भाई आपका काम ही यही है, ठीक है। अब सफाई कर्मचारी वाले, भाई झाड़ू लगाने का, पोछा लगाने का, हर एक प्रकार का फिनाइल वगैरह कौन कौन से यूज होते हैं जो तुम्हारे आइटम, वो वाले सारे देख लेना एक बार, ठीक है। कोई भी पूछ सकता है। झाड़ू लगाने का सही तरीका आना चाहिए, जैसे झाड़ू कैसे पकड़ा जाता है, ठीक है, और बाथरूम कैसे साफ किया जाता है, क्योंकि सफाई कर्मचारी का यही काम है दोस्तों, ठीक है। आप ऐसे मत सोचना कि मैं यहाँ एक बार ट्रेड टेस्ट निकाल लूंगा और मुझे वो सफाई नहीं करनी। दोस्तों नौकरी सब समान है। ऑल इंडियन माई ब्रदर्स एंड सिस्टर, ऑल इंडियन मतलब मैं आपको बता दूं ना कि हर एक प्रकार के भारतीय नागरिक है, सब भाई बहन है, ठीक है। ये कोई काम बुरी बात नहीं है दोस्तों, ठीक है। नौकरी करने के लिए आपको कैसा भी काम करना पड़े, पर नौकरी नहीं है हिंदुस्तान के अंदर, आप सभी को मालूम है। तो नौकरी की कमी है, तो आपको जैसी भी नौकरी मिले, आपने जिस पोस्ट पे अप्लाई किया है वो सबसे बढ़िया नौकरी मानता हूँ मैं तो, ठीक है। और इससे बढ़िया कोई काम नहीं मिलेगा आपको, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ना, अच्छी तरह आप ट्रेड टेस्ट की तैयारी सफाई कर्मचारी में करके जाए दोस्तों। अब बारी आती है बार्बर की। तो दोस्तों बार्बर में आपको जो बाल काटने वाली मशीन होती है, जीरो मशीन बोलते हो आप लोग, या रेजर मशीन, जो कुछ भी बोलते हो, ठीक है, उसका नंबरिंग सिस्टम सही सेट करवाना आना चाहिए आपको, ठीक है। और उसमें कौन कौन से नंबर के हैं जो प्लेट लगाई जाती है नीचे, 0 नंबर की, 2 नंबर की, 2.5 की, 3.5 की, 4.5 की, वो 4-5 प्लेट आती है, वो आपको याद करके जाना है, ठीक है। और उसको चलाया कैसे जाता है वो पूरा प्रैक्टिस करके जाना है दोस्तों, ठीक है। अब बारी आती है मसालची की। भाई इतना काम है, मसालची का क्या काम होता है, वेटर का क्या काम होता है, ये तो आप सभी को भी मालूम होना चाहिए, ठीक है। आपने जिस ट्रेड से अप्लाई किया है, जैसे दर्जी का काम हो गया, धोबी का काम कपड़ा धोने का है, तो उसमें कौन सा क्या क्या यूज हो रहा है वो आपको भी मालूम होना चाहिए। इससे मतलब है ना, हर एक प्रकार की आपको ट्रेड से रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछेंगे, बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं पूछने का। टाइम पूरा पूरा दिया जा रहा है। जो भगदड़ कर रहे हैं वो इंसान अपने आप को सोच ले कि भैया आप अभी कहाँ पर हैं, ठीक है। क्योंकि भगदड़ करना और सुरक्षा को और हर प्रकार के मेंटेनेंस और नियम को भंग करना, ये हमारा काम नहीं है दोस्तों, ये हमारे देश के संविधान के खिलाफ है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसा ना करें। हाँ, आप है ना, अगर सीन हाइट और चेस्ट में है, तो अगर आप फेल हुए हो और आपको लगता है कि मेरी हाइट पूरी है और चेस्ट पूरा है, तो आपको है ना वहाँ एप्लीकेशन देना है और मौका दिया जाता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि असम राइफल में पहली बार ही मौका नहीं दिया जाता है दोस्तों, मौका दिया जाता है। हर एक रिक्रूटमेंट के अंदर मौका दिया जाता है आपको। बोलना है, पूछता है कि भाई अगर किसी को डाउट है तो वापस बुला के चेक करवा सकते हो आप, बिल्कुल पूछते हैं साहब। मैंने 3-4 बार एसएससी जीडी का फिजिकल और मेडिकल दोनों क्वालिफाई किया दोस्तों 2018 का। तो दोस्तों सब में पूछते हैं, क्यों नहीं पूछता है। और सीएसएफ हेड कांस्टेबल पूछता है, मैंने खुद ने फिजिकल दिया है। सीएसएफ सॉरी एसएसबी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल पैरामेडिकल स्टाफ को मैंने फिजिकल दिया है। हर प्रकार से पूछता है दोस्तों। तो ऐसी कोई टेंशन नहीं है। जो ऐसे दंगा कर रहे हैं उनका सिलेक्शन ही नहीं हुआ, तो फिर बाद में उनके पास काम क्या है, उसको सुरक्षा कोई भंग करना, क्योंकि वो तो सीट नहीं निकाल पाए। उनका काम ही यही है दोस्तों। तो आप उन बातों पर ध्यान ना दें, उन बातों को दिमाग से निकाल लें और आप अपने पढ़ाई पर ध्यान दें। और आपका एग्जाम है जो कुकमैन का, जो 4 जनवरी को दिया है दोस्तों एडमिट कार्ड, ठीक है। और अब ऐसे मत सोचना कि हमारा फिजिकल तो दिसंबर तक चलेगा, सॉरी जनवरी पूरा चलेगा। तो दोस्तों मैं आपको बताऊँ ना, जैसे जैसे उनके पास सीटें बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपको है ना एग्जाम की डेट आगे आगे दिया जाएगा। यानी हर एक कैंडिडेट को 1 महीने का एग्जाम का गैप दिया जाएगा दोस्तों। 10 दिन के कैंडिडेट का एग्जाम है 10 तारीख का, 4 जनवरी को। 10 से 20 का है वो अलग डेट देंगे, 1 महीने का टाइम मिलेगा आपको। फिर बाद में ऐसे ऐसे 10-10 दिन का अलग अलग से आपको एग्जाम का टाइम मिलेगा। अब है ना, कलरक का, हवलदार कलरक का एग्जाम का एडमिट कार्ड आज नहीं दिया गया है। कल आधे कैंडिडेट का एडमिट कार्ड इश्यू होगा, स्किल टेस्ट होगा, तो और कईयों का वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाकी रह गया था, तो उनको टोकन दे करके बाहर निकाल दिया था। तो उनका कल एडमिट कार्ड इश्यू होगा, तो हम आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे दोस्तों। वैसे क्या है कि मैं 1 मिनट में, 4 मिनट में या 1 घंटे पर मैं वीडियो बनाऊँ, इतना टाइम किसके पास है दोस्तों। क्योंकि ये गलत और हर प्रकार की जानकारी क्या है कि फ्रॉड जानकारी देना मेरा आदत नहीं है दोस्तों, ठीक है। जो अच्छी और प्रूफ सही सटीक के साथ जानकारी होती है वही जानकारी हम देते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी ये जानकारी आपको सबसे बेटर और सबसे अच्छी लगे, तो आप एक बार वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। क्योंकि आसाम राइफल टेक्निकल और ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट से रिलेटेड मैंने ही सबसे पहले जानकारी दी थी इंडिया के अंदर दोस्तों, जब भर्ती निकली थी दोस्तों, सबसे पहला वीडियो मेरा ही था दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ कोई न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए मैं मांगता हूँ आपसे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, राम राम दोस्तों।